अरे मेरी पावर तो खत्म हो रही है। चलो मम्मी से जाकर पावर मांगती हूँ। मम्मी मम्मी दरवाजा खोलो। मम्मी मुझे थोड़ी सी पावर दे दो। बेटा मेरे पास पावर नहीं है, मैं नहीं दे पाऊंगी, जाओ यहाँ से। ओके मम्मा, ठीक है कोई बात नहीं। चलो पापा से जाकर पावर मांगती हूँ। पापा मेरी पावर खत्म हो गई, मुझे थोड़ी पावर दे दो। मैं नहीं दूंगा पावर, चल निकल यहाँ से। ठीक है पापा कोई बात नहीं, मैं जा रही हूँ यहाँ से। अब मेरा पूरा पावर खत्म होने वाला है। चलो अपनी छोटी बहन से पावर मांगती हूँ। छोटी, मेरा पूरा पावर खत्म हो गया, मुझे थोड़ा पावर दे दो। ये लो दीदी, इसे खा लो। थैंक यू मेरी प्यारी सिस्टर। दीदी ये लो पानी पी लो। दोस्तों मेरे प्यारी सिस्टर के लिए वीडियो को एक लाइक कर देना।